नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं सीलिंग फ़ैन बेरिंग चेंज करने के बारे में। दोस्तों, ये सीलिंग फ़ैन को हमें ये फ़ैन स्लो घूम रहा है। कस्टमर ने कैपेसिटर भी नया डाला तो भी ये स्पीड नहीं हो रहा है। ये कस्टमर ने खोल लेके आया है, हमें खोल ले चेक कर रहे हैं तो ये देखो, ये बेरिंग पूरा जाम हो चुका है। ये फ़ैन को फ्री घूम नहीं रहा है। ये देखो टेंट हो रहा है। ये अच्छा ऐसा फिर है तो फुल फ्री घूमना चाहिए। ये फुल टाइट हो चुका है। ये अंदर की बेरिंग पूरी जाम हो चुकी है। इसके लिए हमें इसके अंदर के बेरिंग चेंज करने जा रही हैं। पूरा वीडियो अच्छे से देखो और पसंद आया तो एक लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। ऐसे इलेक्ट्रिकल वीडियो लाता रहता हूँ। दोस्तों, हमें सभी कैपेसिटर क्लैंप कैपेसिटर के वायरम पूरे बाहर निकाल लो। दोस्तों, निकालने के बाद तो आप एक पेन से इधर मार्क डाल लो। फ़ैन फिट करने के टाइम पे ईजी रहता है। दोस्तों, हमें अब ये 3 स्क्रू ओपन कर लेंगे। इसको मारना पड़ेगा। ऐसा मारे तो हमारी बॉडी ओपन होती है। राउंड घुमा के मारो इसको, ऐसा बॉडी ओपन होती है। देखो दोस्तों, ये फ़ैन ओपन हो चुका है। अब हमें इसको स्क्रूड्राइवर की मदद से ऐसा मोड़ फ़ैन को ओपन कर लो। दोस्तों, ओपन करने के बाद देखो ऐसा रहता है। इसकी बेरिंग भी, इसकी स्प्रिंग बाहर निकालो। दोस्तों, बाहर निकाल कर ऐसा घुमा के देखो। ये देखो, ये फुल फ्री नहीं घूम रहा है। इसकी बेरिंग भी जा चुकी है ऊपर की। देखो नीचे की बेरिंग भी जाम हो गई है। ये बेरिंग भी अच्छे से फ्री नहीं घूम रही है, टाइट घूम रही है। इसके लिए हमें ये बेरिंग चेंज करने जा रही हैं। दोस्तों, ये बेरिंग चेंज करने के लिए हमें को ये वायरम पूरे बाहर निकाल लो। वायरम पूरे बाहर निकालने के बाद इसको हमें ऐसा मारना पड़ेगा। दोस्तों, ऐसा मारने के टाइम पे आपको इधर से पेपर झड़ रहा है तो ये ट्राई मत करो। आपको पुल्लर आएगा बॉडी निकालने का, वो ट्राई करो। आपका पेपर नहीं झड़ रहा है तो ऐसा मार के रोटर बाहर निकालो। आपका पेपर झड़ रहा है तो ऐसा मत निकालो मार के, क्योंकि तो फ़ैन ग्राउंड आ सकता है। ठीक है दोस्तों, ऐसा निकालने के बाद हमें वेल्डिंग चेक कर लो। वेल्डिंग तो बिल्कुल अच्छी है। दोस्तों, हमें इसको वो बेरिंग डालने जा रहे हैं। ये बेरिंग डालने के लिए हमारे को एक मार्केट में पुल्लर भी मिलेगा। आपको ये पुल्लर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके परचेज़ कर लो। दोस्तों, ये नीचे की बेरिंग काटने का पुल्लर है। 6201 का पुल्लर है ये। इसमें दूसरी बेरिंग निकालने नहीं आएगा। दोस्तों, ऐसा डालने के बाद इसको हमें बेरिंग अब खोलना पड़ेगा। ऐसा घुमाते रहो, बेरिंग बाहर आ जाती है ये। दोस्तों, ऐसा घुमाते रहो, वो अंदर की बेरिंग पुल्लर के जोड़ में बाहर आ जाती है। बेरिंग बाहर आ जाती है। देखो दोस्तों, ये बेरिंग आ चुकी है। ये बेरिंग का नंबर है 6201 बोल के। ये नीचे की बेरिंग है। दोस्तों, अब हमें नई बेरिंग डालेंगे इसको। ये कंपनी बेरिंग लेके आई हैं हमें। दोस्तों, आपको इसका होलसेल बेरिंग का प्राइस भी बताना है तो हमारे चैनल में वीडियो बना के जाके चैनल चेकिंग कर लो। दोस्तों, ये बेरिंग डालने के बाद हमें इसको मारना पड़ेगा। देखो दोस्तों, इसकी बेरिंग फिक्स हो चुकी है। अब हमें ये टॉप की बेरिंग चेंज करना चाहिए। दोस्तों, ये टॉप की बेरिंग चेंज करने के लिए थोड़ा ऐसा एक पाइप रख के सपोर्टर मारना पड़ेगा, क्यों बोले तो ये एल्यूमिनियम बॉडी है, फूट जाती है। इसके लिए हमें इसको नीचे ऐसा सपोर्ट रख के बेरिंग निकालना चाहिए। ये बेरिंग निकालने का भी वीडियो बनाया हूँ, जाके चेकिंग कर लो। ऐसा सपोर्ट रख के ऊपर बेरिंग मार के निकालो। आपकी बीड बॉडी है तो ऐसा ही मारो, बेरिंग आ जाती है। ये एल्यूमिनियम बॉडी है, मैं आपको निकाल के दिखलाता हूँ। देखो दोस्तों, ये बेरिंग हमें निकाल रही हैं। देखो दोस्तों, ये बेरिंग हमें निकाल चुकी हैं। ये बेरिंग है 6202 बोल के। हमें निकाल के इसको नई बेरिंग डालने जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, हमें इसके ऊपर की बेरिंग भी फिट कर चुके हैं। दोस्तों, अब फिट पूरी बेरिंग डालने के बाद हमें अब उसका स्टार्टर पूरा वेंडिंग पूरा फिट करना चाहिए। दोस्तों, फिट करने के लिए हमें ये वेंडिंग के वायर पूरे ऊपर से निकालो। दोस्तों, निकालने के बाद हमें सबसे पहले ऊपर की वेंडिंग डालेंगे। दोस्तों, वेंडिंग डाल के हमें इसको प्रेस करो। दोस्तों, ये देखो प्रेसिंग करेक्ट होना है। आपको रोटर डाले देने फ्री से नहीं जाना है। फ्री से गया तो आपको बेरिंग सेटिंग इधर लूज़ हो रहती है। थोड़ा कच्चा मार के डालना पड़ेगा। वो उसकी वीडियो भी अपलोड करा हूँ, जाके चैनल चेकिंग कर लो।
ठीक है दोस्तों, अब ऊपर का प्लेट फिट हो चुका है। अब मैं नीचे का प्लेट फिट करने जा रहा हूँ। ये इसकी स्प्रिंग डालो और आप पेंसिल मार्क डाल लेते ना खोलने के टाइम पे, वही मार्क पे हमें फैन ऐसा रख के फिट करना चाहिए। मैं तो मार्क नहीं डाला हूँ, आप मार्क डाल लो। क्यों बोले तो आपको एक्सपीरियंस नहीं रहती है थोड़ा, आप मार्क डाल के फिट कर सकती हैं। ऐसा स्क्रू डाल के स्क्रू के कट रखो, ऐसा टॉप करो, क्लीन से फिट हो जाएगा। देखो इधर गैप कुछ भी नहीं है। ठीक है दोस्तों, पूरा फिटिंग होने के बाद ये 3 स्क्रू डालो। ये 3 स्क्रू रहती हैं इधर, ये 3 स्क्रू डाल के अच्छे से टाइट कर डालो, अपोजिट टाइट करो। ये बोल्टा ऐसा टाइट कर लेता जाओ और ऐसा फिरा लेता, चेक करो, ऐसा फ्री घूमना चाहिए दोस्तों। होने के बाद ये वायरा पूरे हमें बाहर निकालो, बाहर निकाल के कैपेसिटर को कनेक्शन कर डालो। आप कैसा खोले देखिए कैपेसिटर कनेक्शन है वैसा इसको पूरा कनेक्शन कर डालो। आपको कनेक्शन करने नहीं आ रहा है तो हमारा चैनल में वीडियो है, जाके चेकिंग कर लो। अब देखो इसको मैं घुमा के दिखाता हूँ आपको, देखो कितना फ्री घूम रहा है ये फैन। ये ऐसा बेरिंग नवी डाले तो ऐसा फ्री घूमना चाहिए बेरिंग फैन। ठीक है दोस्तों, बेरिंग चेंज करने का ऐसा तरीका रहता है। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो, ऐसे इलेक्ट्रिकल वीडियो लाता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।